आगे हो जाएगा रास्ता ले लगा लिया ना, इसको धो के रख दिया, इसको भी धो के रख दिया। ऊपर से पानी चला हुआ है, ये भी थोड़ी सी पानी चला हुआ है। आप इसको बड़ी बैंड बड़ी हो छोटी हो कोई सी भी हो, इसकी बैंड की जरूरत है राजराम पानी कम कर जाती है कहीं और से ऐसी जगह पे कहीं और ये वही शायद मैं तो लगाया सही तो फेस होगा एक ही उस पे और लोगों का हो तो जब जैसे लोड ज़्यादा बढ़ता है और पीछे से लाइट और ज़्यादा काम हो जाती है फेस आ रहा है ना एक ही गोली भी डाल दी जी
ठीक है। दाई बाड़ी दे तो 6 का आप लोग का सेट मुकम्मल कर दिया। कैमरे की तरफ ही आ अब आओ यार धक्का नहीं था यार क्या यार सारा आज ना उड़े तेरा बस चला रहे अभी की बड़ी जा यार जो सुपर टाइम हो रहा है
तुम्हारा रिकॉर्ड है। इस दफा तो और बड़ी बेहतरीन डली है, 24 किलो की है। 32 रुपया 17 बेहतरीन है। हमारे ब्लैक नहीं करता है इसमें, सारे ब्लैक करता है। कोई कमी पेशी नहीं होगी इसमें। अब आप 500 बना रहे हो मेरा।